टीस्पून का यानी चाय वाली चमची का चौथा हिस्सा आपने इस्तेमाल करना है। आपने करना क्या है, 2 चीज़ें ले लेनी है। एक तो कुश्त शीरी, ये कुट मीठा भी इसको कहा जाता है, ये कुश्त शीरी होता है, ये ले लें। कुश्त हिंदी भी कहा जाता है इसको। इसी तरीके से एक आता है काकड़ा सिंघी, ये दोनों चीज़ें आसानी से आ जाता है। ये कुश्त शीरी होता है, ये ले लें। कुश्त हिंदी भी कहा जाता है इसको। इसी तरीके से एक आता है काकड़ा सिंघी, ये दोनों चीज़ें आसानी से पंसारियों से मिल जाती है। अगर जिसको ना मिले तो वो गूगल से इन दोनों को सर्च करे, इनके फ़ोटोज़ देखे, उसके बाद वो फ़ोटो जाके पंसारी को बता दे तो आसानी से चीज़ें मिल जाती हैं। क्योंकि बाज़ दफ़ा पंसारी भी आजकल के कई ऐसे हो गए जिनको ये उर्दू के या फ़ारसी के या पुरानी तिब के नाम जो है बहुत कम आते हैं। तो इलाकाई ज़बान के हिसाब से अगर आप देखें तो कोई भी नाम हो सकता है, लेकिन